फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को दिखाऊंगा किस तरीके से आप एक फेविक्विक की मदद से सीलिंग फैन में जो आवाज़ आता है खटखट घटघट जो भी जिस तरीके से भी आवाज़ आता है, कैसे एक सीलिंग फैन में फेविक्विक की मदद से आप सीलिंग फैन की आवाज़ को रिपेयर कर सकते हो। नमस्ते फ्रेंड्स, इलेक्ट्रिकल ओडिशा में आप लोगों का फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम इस सीलिंग फैन को रिपेयर करेंगे। यह हाई स्पीड सीलिंग फैन है, तो इसमें क्या ख़राबी है अभी आप लोगों को चला के दिखाते हैं। इसमें सब कुछ सही है, बिल्कुल इसका वायरिंग बिल्कुल सही है, सब कुछ हमने चेक कर लिया है, बिल्कुल सही है। लेकिन इसमें दूसरा फॉल्ट है, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। चला के आप लोगों को अभी मैं दिखाता हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। अभी आप लोगों के सामने चला के दिखाता हूँ। जब भी करें इस टाइप का काम सावधानी से करें। जब आपने हाथ से पकड़ के चलाने का हो, सावधानी से करें। ये देखिए, ये हमारा सीरीज बोर्ड है, हम सीरीज बोर्ड में लगाते हैं। अभी ये चल रहा है, बिल्कुल आवाज़ थोड़ा थोड़ा कर रहा है, ये देखिए। लेकिन अभी मैं दिखाता हूँ इसको बंद करके। सुन पा रहे हैं आवाज़? चलने के टाइम में कुछ भी नहीं है, थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का आवाज़ कर रहा है। मैं अभी आप लोगों को दिखाता हूँ, माइक सामने लेकर आप लोगों को सुनाता हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। ये देखिए, चलते वक्त इतना साउंड नहीं है, देखिए, ठीक है। ये जितना भी साउंड लग रहा है आप लोगों को, इसमें जब ब्लेड लग जाएगा, जब पत्ती लग जाएगा, वो साउंड भी पता नहीं चलेगा। लेकिन अब देखिए गौर से, जब बंद कर देंगे, ये देखिए कैसे आवाज़ कर रहा है, देखिए कितना आवाज़ कर रहा है। अभी इसे सीरीज में चला रहे थे, अभी डायरेक्ट भी चला के दिखाते हैं। ये देखिए, ये डायरेक्ट बोर्ड है हमारा, डायरेक्ट वाला प्लग है। ये देखिए, डायरेक्ट में भी चल रहा है, चलते वक्त कोई दिक्कत नहीं है। जो भी हल्का हल्का साउंड हो रहा है वो ब्लेड लग जाने के बाद कुछ भी पता नहीं चलेगा। लेकिन जब बंद करते हैं, ये देखिए, जब बंद करते हैं, ये देखिए कितना साउंड कर रहा है, सुन पा रहे हैं? तो ऐसा क्यों हो रहा है, ज़रा समझें। इस टाइप का क्यों होता है? इसका दो तीन रीज़न होता है, दो तीन कारण होता है। एक तो सॉकेट, जो ये जो सॉकेट लगा हुआ है, ये सॉकेट जो है बेरिंग से निकल आना, निकलता तो नहीं है पूरा, बिल्कुल लूज रहना एक। दूसरा कारण जो है बेरिंग बिल्कुल लूज बैठना। बेरिंग भी अगर बेरिंग सीट में लूज बैठता है, उससे भी ऐसा होता है। तीसरा कारण जो इसके अंदर जो कोर है, कोर भी अगर सही तरीक़े से ना बैठे, उसके वजह से भी ऐसा होता है। तो अभी हम खोलते हैं, इसे खोल के आप लोगों को दिखाते हैं किस वजह से होता है और इसकी कैसे समाधान करें, इसको कैसे रिपेयर करें, वो भी आप लोगों के सामने ही बिल्कुल करेंगे। तो पहले वीडियो लंबा ना हो जाए, तो इसलिए मैं पहले खोल लेता हूँ, इसे खोल के आप लोगों को दिखाता हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स देखिए, हमने बिल्कुल इसे ओपन कर लिया है, खोल लिया है बिल्कुल। तो अभी हम दिखाते हैं किस वजह से जब भी फैन का स्विच ऑफ हो रहा था साउंड कर रहा था। तो साउंड देखिए, ये देखिए साउंड किस लिए हो रहा था। ये देखिए, आप गौर से देखिए, जिस जगह पे बेरिंग बैठता है इसका क्या हालत बन गया है। देखिए, देख पा रहे हैं आप लोग, बीट बीट बन गया, बिल्कुल गड्ढा गड्ढा हो गया है। देखिए, ये देखिए, मैं हाथ जहाँ लगा रहा हूँ, ये देखिए इसका हालत ख़राब हो गया है चारों तरफ से। देखिए, अभी मैं इसको अगर फिट भी कर देता हूँ इसके अंदर, बिल्कुल अभी लूज बैठेगा इसके अंदर। जब हमने खोला, अभी मैं इसको फिट भी करके दिखाता हूँ, ठीक है। आप लोगों के सामने इसको फिट कर देता हूँ। फिट करके ऐसे मारना तो नहीं चाहिए, फिर भी मैं आप लोगों को दिखाने के लिए थोड़ा थोड़ा, क्योंकि मारना नहीं चाहिए, लकड़ी शेफ्ट घुसाने के टाइम में गड़बड़ हो जाएगा। सॉरी, बेरिंग बिठाने के टाइम में बेरिंग नहीं जाएगा उसके अंदर, ठीक है। सिर्फ आप लोगों को दिखाने के चक्कर में ऐसा कर रहा हूँ। फ्रेंड्स देखिए किस तरीके से आगे पीछे हो रहा है, मैं दिखा रहा हूँ। ये देखिए, देखते रहिए। ये देखिए कैसे आगे पीछे हो रहा है। देखिए,
देख रहे हैं कैसे कोर आगे पीछे हो रहा है, इसका मतलब बेरिंग से बिल्कुल लूज बैठा है। ये देखिए, वो जो मैं दिखा रहा था पहले कैसे शाफ्ट बिल्कुल घिस गया था, अब देखिए कैसे आगे पीछे हो रहा है, कोर कैसे आगे पीछे हो रहा है। देखिए साइड से ही प्ले हो रहा है। ये देखिए कैसे बिल्कुल, ये देखिए, देखते रहें, देख पा रहे हैं किस तरीके से हो रहा है, बिल्कुल प्ले कर रहा है, इधर उधर आगे पीछे भी हो रहा है। ठीक है, ये देखिए साइड प्ले कर रहा है। देखिए तो देखते रहें। ये देखिए, तो अभी क्या करना है, इसे निकाल लेना है। ठीक है, मैं अभी निकाल के बिल्कुल आप लोगों को दिखाता हूँ। फ्रेंड्स, अभी हम इसे क्या कर सकते हैं, इसे मार्केट से नया लेके आके बदल के इस शाफ्ट को नया लगाना पड़ेगा, या तो फिर आपको लेथ लेके जाके इस शाफ्ट को देना पड़ेगा। ठीक है, तो वो फिर 1-2 दिन टाइम लेगा, लेथ वाला भी टाइम लेगा, या तो आप अगर मार्केट से भी नया मंगवाते हो तब भी टाइम लग जाएगा। अगर आपके पास अवेलेबल बिल्कुल इस मॉडल का, इस साइज़ का अगर होगा, इतना लंबाई का, इतना मोटाई का अगर हो गया तो ठीक है, नहीं तो आपको मार्केट से लाना पड़ेगा। तो मार्केट से लाने के लिए उतना वक्त नहीं है, क्योंकि गर्मी का मौसम है, कस्टमर को जल्दी चाहिए होता है, क्योंकि किसी के घर में छोटा बच्चा होगा, कुछ होगा, तो उसे फ़ैन की बिल्कुल ज़रूरत रहता है। तो हम अभी क्या कर सकते हैं, ना तो लेथ लेके जाके दे सकते हैं, ना मार्केट से नया ला सकते हैं। तो हमें क्या करना है, इस पंच के मदद से इसे पंच कर लेना है। ठीक है, अगर हम पंच भी कर भी लेते हैं तब भी क्या होगा, ठीक से लगेगा नहीं, क्योंकि इतना शाफ्ट घिस गया है कि अगर पल्ला लगाते हो, ठीक है, पल्ला लगाने के बाद भी इधर उधर प्ले करता है, बेरिंग बिल्कुल ठीक से बैठेगा नहीं। तो हमें क्या करना है, ठीक है, तो फ्रेंड्स हमें क्या करना है, इस बेरिंग को निकाल लेना है पहले पल्ला से। बेरिंग को निकालने के बाद आपको उस शाफ्ट को अच्छा से बिल्कुल बढ़िया से पंच कर लेना है चारों तरफ, बिल्कुल जहाँ पे बेरिंग बैठेगा, जिस जगह पे बेरिंग बैठेगा उस जगह पे इस पंच के मदद से बिल्कुल बढ़िया से एकदम पंच कर लेना है। ठीक है, पंच करने के बाद और जो बेरिंग जो निकलेगा, ठीक है, अभी मैं आप लोगों को करके भी दिखाऊँगा। ठीक है, पहले बेरिंग को वहाँ पर बिठा लेना है, बेरिंग को उस जगह पे पल्ला से निकाल के बेरिंग को पहले सिर्फ शाफ्ट में बिठा लेना है, बेरिंग को पल्ला में नहीं रखना, शाफ्ट में बिठा लेना है। ठीक है, बिठा लेने के बाद शाफ्ट में मैं करके आप लोगों को दिखा। देखिए फ्रेंड्स, देखिए बढ़िया से किस तरह से हमने बिल्कुल पंच कर लिया है। ये देखिए कितना बढ़िया से हमने पंच कर लिया है। देखिए, अब देखेंगे और से कितना बढ़िया से, बिल्कुल कहीं भी हमने छोड़ा नहीं। देखिए बिल्कुल बढ़िया से एकदम पंच कर लिया है। ठीक है, देखें बिल्कुल। तो अभी हमें क्या करना है, इस बेरिंग को इसमें लगाना है। पल्ला से हमने बेरिंग निकाल लिया है, तो बेरिंग को बिठाना है। ये देखिए कैसे मैं बिठा रहा हूँ, इसे हथौड़ा की मदद से, ऐसे एक लोहे का पाइप का मदद से आप ऐसे पीट के बिठा सकते हो। ठीक है, मैं अभी बिठा लिया हूँ, ये देखिए। ठीक है, अभी प्ले कर रहा है, देखिए मैं हिला रहा हूँ, ये देखिए प्ले कर रहा है। देखिए कैसे बढ़िया से एकदम आगे पीछे हो रहा है। इसका मतलब पंच करने के बावजूद भी ठीक से लगा नहीं। तो हमें क्या करना है, इससे फेविक्विक को छोड़ना है। ये देखिए मैं किस तरीके से छोड़ रहा हूँ, ये देखिए। तो फेविक्विक छोड़ने के बाद क्या होगा, ये जो हमने जो पंच किया था, पंच करने के वजह से जो घाटी हो गया था, पंच करने से क्या हुआ, घाटी हो गया था उसमें। देखिए कैसे फेविक्विक चिपक रहा है, बिल्कुल देखिए मैं दे रहा हूँ फेविक्विक, उसमें बढ़िया से बिल्कुल रफ हो गया था उस जगह में। तो क्या होगा, अभी देखिए बिल्कुल बढ़िया से चिपक जाएगा। ये देखिए थोड़ा सा टाइम देना है, देखिए धीरे धीरे बिल्कुल चिपक जाएगा। और भी थोड़ा सा अच्छा से दे देना है, बिल्कुल बढ़िया से एकदम। देखिए बिल्कुल हमने दे दिया है। तो अभी क्या करना है, बिल्कुल हमें उस पल्ला को लगाना है अभी। ठीक है, इस पल्ला को अभी लगाना है। देखिए मैं किस तरीके से लगा रहा हूँ, ठीक से देखिए, क्योंकि थोड़ा सा इधर उधर होगा फिर फेविक्विक वहाँ से छूट जाएगा। ठीक है, ये देखिए कैसे मैं लगा रहा हूँ, गौर से देखिए। उस पाइप का मदद का, ये देखिए पाइप का मदद से, ये देखिए पाइप की मदद से मैं कैसे कर रहा हूँ। ये देखिए धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता हथौड़ा मारना है, चारों तरफ घुमा के मारना है। देखिए ठीक है कैसे बैठ गया है, देखिए बढ़िया से, प्ले भी और नहीं हो रहा है। ये देखिए
आगे पीछे भी नहीं हो रहा है, मैं खींच रहा हूँ आगे पीछे भी नहीं हो रहा है। ये देखिए, इसका मतलब फेविक्विक बिल्कुल बढ़िया से चिपक गया है, घूम भी रहा है। तो अभी हमें क्या करना है, बिल्कुल इसे फिटिंग कर लेना है। तो अभी मैं आप लोगों को फिटिंग करके दिखाता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, वीडियो लंबा ना हो जाए इसलिए मैं पहले फिटिंग कर लेता हूँ, फिटिंग करके आप लोगों को दिखाता हूँ। फ्रेंड्स देखिए, हमने बिल्कुल इसे फिटिंग कर लिया है। देखिए, तो अभी हम चला के दिखाएंगे। जिस तरीक़े से मैं बोला था बिल्कुल उसी तरीके से आप लोगों के सामने फिटिंग किया। अभी मैं आपको चलाता हूँ, चला के दिखाता हूँ। पहले सीरीज से चलाऊँगा, फिर डायरेक्ट में भी चला के आप लोगों को दिखाऊँगा। ठीक है, देखिए मैं पहले इसे जो है सीरीज से चला रहा हूँ। जब भी आप इस टाइप का हाथ से पकड़े चलाएं, सावधानी से चलाएं। ये देखिए, सीरीज से चला रहा हूँ, कोई आवाज़ नहीं, कुछ भी नहीं। ये देखिए, बिल्कुल कोई आवाज़ नहीं। अभी मैं बंद भी करूँगा, देखिएगा कैसे आवाज़ बिल्कुल भी नहीं है। फिर अभी मैं फिर से चलाऊँगा, देखिए बिल्कुल भी आवाज़ नहीं होगा। चलने अभी मैं फिर बंद करूँगा, देखिएगा बिल्कुल भी आवाज़ नहीं होगा। अभी फैन बंद होगा, देखिए अभी मैं करूँगा। देखिए बंद किया, फिर चला दूँगा। फाइनल देखिए, मैं और एक बार बंद कर रहा हूँ फैन को। देखिए फिर से चला रहा हूँ, देखिए बिल्कुल आवाज़ नहीं है। तो फ्रेंड्स, आपने देखा किस तरीके से एक फेविक्विक की मदद से बिल्कुल हमने फ़ैन की आवाज़ को बंद किया। ठीक है फ्रेंड्स।